वेलकम टू माय चैनल सीतू पटेल टिप्स फॉर वुमेन। और फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे सर्दी खांसी होने पर आप गुड़ का प्रयोग कर सकते हैं। ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। यदि आपकी खांसी नहीं रुक रही है और रेगुलरली आपको खांसी आ रही है तो सर्दियों के मौसम में ऐसा अक्सर लोगों को होता है। यदि सर्दी जुकाम से परेशान है लोग तो खांसी आना भी स्वाभाविक सी समस्या हो जाती है। तो ऐसे में आप सर्दी के मौसम में यदि गुड़ का सेवन करते हैं तो हल्का सा थोड़ी थोड़ी मात्रा में, यदि जो लोग गुड़ का सेवन करते हैं उन लोगों को सर्दी जुकाम खांसी या सर्दी से बचने में काफ़ी हेल्प मिलती है। इसके साथ ही फ्रेंड्स, अगर आपको सर्दी खांसी की समस्या है तो आप सर्दी के मौसम में गुड़ के साथ थोड़ा सा काला तिल का लड्डू बना लीजिए और इसका आप अगर आप सेवन करते हैं तो इससे आपकी जो खांसी की समस्या है वो दूर हो जाएगी। इसके साथ ही फ्रेंड्स, ये लड्डू का सेवन आप नॉर्मल में भी कर सकते हैं। यदि आपको सर्दी खांसी की समस्या नहीं है तो भी आप इसका सेवन कीजिए। इससे आप शीत रोग से होने वाली जितनी भी समस्याएं हैं उनसे आप बच जाएंगे और आपको सर्दी नहीं लगेगी। तो फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में गुड़ का किसी न किसी रूप में आप प्रयोग करते रहिए, खाते रहिए, तो इससे आपको सर्दी के मौसम में सर्दी से काफ़ी बचाव होगा। यदि फ्रेंड्स आपको सर्दी खांसी की समस्या हो गई है, अगर आपको खांसी रेगुलरली आ रही है, चलती रहती है, तो आप गुड़ के साथ काले तिल का प्रयोग कीजिए। ये काफ़ी फ़ायदेमंद होगा और इससे आपकी जो खांसी की समस्या है वो दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।